हेलो एवरीवन, सो वेलकम बैक टू माय चैनल आरिस ज्ञान चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कीबोर्ड के बारे में। ठीक है कि कीबोर्ड क्या है और ये कितने टाइप्स के कीबोर्ड होते हैं और कीबोर्ड में जो भी की दिया हुआ है उस की के फुल डिटेल्स के बारे में जानेंगे हम लोग। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं कि व्हाट इज़ कीबोर्ड। तो कीबोर्ड एक इनपुट डिवाइस है। ये डेटा को इनपुट करने के काम आता है और इसका उपयोग कंप्यूटर को निर्देश देने के लिए हम यूज करते हैं। इसकी मदद से हम लिखने का काम करते हैं और न कि सिर्फ लिखने बल्कि कंप्यूटर को नियंत्रित करने के लिए भी हम कीबोर्ड का यूज करते हैं। कंप्यूटर कीबोर्ड की बनावट का एक टाइपराइटर की तरह ही होता है, जो कि कीबोर्ड को उसके काम यानी की के आधार पर 6 भागों में बांटा गया है। तो कीबोर्ड को 6 भागों में किस तरह से बांटा गया है आप देखिए। फर्स्ट नंबर है अल्फ़ान्यूमेरिक की। तो अल्फ़ान्यूमेरिक की में जो है इसमें क्या क्या आता है, जैसे देखिए इतना जो एरिया है इसे हम बोलेंगे अल्फ़ान्यूमेरिक कीज। तो अल्फ़ान्यूमेरिक कीज में केंद्र में स्थित होता है, ये केंद्र में स्थित है। और अल्फ़ान्यूमेरिक कीज में अल्फ़ाबेट्स A to Z अल्फ़ाबेट्स और नंबर 0 to 9 और सिंबल्स, ये कुछ सिंबल्स दिए हुए हैं, जैसे यहाँ पे देख रहे हैं ये सिंबल्स दिए हुए होते हैं। इस खंड में अंकों, चिन्हों एंड वर्णमाला के अतिरिक्त 4 जो कुंजी होती है वो टैब होता है, कैप्स एंड बैक स्पेस और इंटर। जैसे यहाँ पे देखिए टैब, कैप्स, बैक स्पेस एंड इंटर कुछ विशिष्ट कार्यों के लिए ये होता है। और सेकंड नंबर है न्यूमेरिक कीबोर्ड। तो न्यूमेरिक जो कीपैड है ना, हम किसे बोलेंगे, कितना एरिया को हम नंबर की बोलेंगे। तो ये देखिए ये है हमारा न्यूमेरिक की। तो इसमें लगभग 17 कुंजियाँ होती है जिनमें 0 to 9 तक के अंक होता है। और मैथमेटिक्स ऑपरेटर्स जैसे ये प्लस, माइनस, मल्टीप्लाई एंड स्लैश तथा इंटर की भी होती है। ठीक है, तो इसे हम क्या बोलेंगे, न्यूमेरिक कीपैड। और नेक्स्ट थर्ड नंबर है फंक्शन कीज। तो फंक्शन कीज जो है, हम फंक्शन की किसे बोलेंगे, तो देखिए ये जो इतना एरिया है हम इसे फंक्शन की बोलते हैं। तो सबसे ऊपर जो टॉप में एक रो दिख रहा है आपको, इसमें 12 फंक्शन कुंजियाँ होती है जो कि F1, F2, F3 एंड F12 तक होती है। ये की निर्देशों को शॉर्टकट के रूप में प्रयोग करने में सहायक होती है। इस कीज के कार्य सॉफ्टवेयर के अनुरूप बदलते रहते हैं। ठीक है, अलग अलग सॉफ्टवेयर जब आप ओपन कीजिएगा तो इसमें ये अलग अलग कार्य करता है ये फंक्शन की। फोर्थ नंबर क्या है, स्पेशल पर्पस कीज। तो स्पेशल पर्पस कीज देखिए ये है हमारा स्पेशल पर्पस की। तो ये कुंजियाँ कुछ विशेष कार्यों को करने के लिए प्रयोग की जाती है, जैसे स्लिप, पावर, वॉल्यूम, स्टार्ट, शॉर्टकट, एक्सेप्ट, टैब, इंसर्ट और होम एंड और डिलीट। इतना की हमारा और भी दिया हुआ इसमें। तो ये कुंजियाँ नए ऑपरेटिंग सिस्टम के कुछ विशेष कार्यों के अनुरूप होती हैं। और फिफ्थ नंबर क्या है हमारा, मॉडिफायर कीज। तो मॉडिफायर कौन कौन होता है, इसमें 3 कुंजियाँ होती है जिनके नाम है शिफ्ट और अल्ट और कंट्रोल। इनको अकेला अगर आप प्रेस कीजिएगा तो ये कोई भी वर्क नहीं करता है, बट जब आप अन्य किसी की के साथ इनका अगर आप यूज करते हैं तो ये की के इनपुट को बदल देता है, इसलिए ये मॉडिफायर की कहलाती है। ठीक है, और 6 नंबर क्या है, कर्सर कीज।
तो ये 4 प्रकार की होती हैं, जो कि अप, एरो का सिंबल यहाँ पे आपको दिख रहा है, ये 4 की है। एक तो अप, डाउन एंड लेफ्ट और राइट। इनका प्रयोग कर्सर को स्क्रीन पर मूव कराने के लिए यूज हम करते हैं। तो अब हम नेक्स्ट देखेंगे कीबोर्ड के टाइप के बारे में, ठीक है। टाइप ऑफ कीबोर्ड। तो कीबोर्ड 3 टाइप के होते हैं। फर्स्ट है एक वायर्ड कीबोर्ड। वायर्ड कीबोर्ड जिसे हम हिंदी में बोलते हैं साधारण कीबोर्ड। और सेकेंड नंबर है वायरलेस कीबोर्ड। वायरलेस कीबोर्ड को हम बोलेंगे तार रहित कीबोर्ड। और थर्ड नंबर है आर्गोनोमिक कीबोर्ड, ठीक है। तो इनके बारे में हम देख लेते हैं कि हमारा साधारण कीबोर्ड कौन सा होता है। तो साधारण कीबोर्ड वे कीबोर्ड होते हैं जो कि सामान्य रूप से यूज किए जाते हैं, जिसे यूजर अपने पीसी में प्रयोग करता है। और इसका आकार एक आयताकार शेप में होता है। इसमें लगभग 108 कीज होती है एंड इसे कंप्यूटर से कनेक्ट करने के लिए एक केबल दी होती है। इस कीबोर्ड में एक केबल दी होती है और जिसे सीपीयू से हम जोड़ा जाता है, ठीक है, जिसे सीपीयू से जोड़ा जाता है। तो इसका जो शेप होता है ना साधारण कीबोर्ड का, वो आयताकार शेप में होता है। आयताकार शेप में जिसकी लंबाई एक दूसरे से इक्वल और चौड़ाई एक दूसरे से इक्वल होता है, ठीक है, आयत की शेप में होता है। और सेकंड नंबर क्या है, वायरलेस कीबोर्ड। तो वायरलेस कीबोर्ड जैसे ये आपको दिख रहा है, वायरलेस कीबोर्ड है, ये है तार रहित कीबोर्ड। तो इसमें क्या होता है कि यूजर को कीबोर्ड में तार के प्रयोग से छुटकारा दिलाता है। इसमें कोई वायर नहीं होता है, सीपीयू में हमें कनेक्ट करने के लिए कोई हमें झंझट नहीं होता है, ठीक है। तो इसमें तो कुछ कंपनियों ने तार रहित कीबोर्ड का बाजार में प्रवेश कराया, बट यह जो कीबोर्ड है ना वो सीमित दूरी तक ही कार्य करता है। कुछ ही दूरियों तक ये कीबोर्ड काम करता है। यह तार रहित कीबोर्ड थोड़ा महंगा आता है, साधारण कीबोर्ड से कुछ महंगा आता है ये, और तथा इसमें थोड़ी तकनीकी जटिलता होती है। इसमें तकनीकी जटिलता होने के कारण इसका जो प्रचलन है वो बहुत ही अधिक नहीं हो पाता है, इसलिए इसका ज़्यादा यूज कंपनियों में यूज नहीं किया जाता है वायरलेस कीबोर्ड का। एंड लास्ट जो ऑप्शन है वो है आर्गोनोमिक कीबोर्ड। आर्गोनोमिक कीबोर्ड जो है इसका शेप देखिए, ये इस प्रकार से दिख रहा है, ठीक है। तो ये बहुत सारी कंपनियों ने एक खास प्रकार के कीबोर्ड का इसमें जो है कंपनियों ने एक खास प्रकार के कीबोर्ड का निर्माण किया है जो कि यूजर को टाइपिंग करने में दूसरे कीबोर्ड की अपेक्षा आराम देता है और इससे हमारा हैंड जो है वो दर्द नहीं करता है और आर्गोनोमिक कीबोर्ड कहलाते हैं। ये जो है हमारा आर्गोनोमिक कीबोर्ड कहलाते हैं और ऐसे कीबोर्ड विशेष तौर पर यूजर की कार्य क्षमता बढ़ाने के साथ साथ लगातार टाइपिंग करने के कारण उत्पन्न होने वाले ये इसमें कलाई के दर्द को कम करने की सहायता देता है। तो हमने आज ये देखा कीबोर्ड के डिटेल्स के बारे में, ठीक है। कीबोर्ड का फुल डिटेल्स मैंने आपको बताया। सो अगर आप